गाइस आज मुझे रिसीव हुआ है लेनोवो का लैपटॉप जिसमें कस्टमर ने पहले हार्ड डिस्क लगाई हुई थी। तो आज हम इसमें एसएसडी इंस्टॉल करने वाले हैं कंसिस्टेंस की। तो कस्टमर इससे बहुत परेशान था जो ये स्लो चल रहा था। तो अभी हम इसको पूरा स्टेप बाय स्टेप मैं आपको पूरा प्रोसेस दिखाने वाला हूँ। अगर मेरी भी वीडियो से आपसे कुछ सीखने के लिए मिलता है, मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। धन्यवाद।